Hello everyone. In the last video, we had discussion regarding the strict keyword. So, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे कि वेरिएबल्स को कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं इन केस ऑफ जावास्क्रिप्ट, यानी कि जावास्क्रिप्ट में हम वेरिएबल्स को कैसे डिक्लेयर करेंगे. इफ़ यू वांट टू डाउनलोड द प्रेजेंटेशन दैट इज यूज्ड इन दिस वीडियो, देन यू कैन गो टू आवर वेबसाइट विच इज www.digimentor.com. लेट मी जस्ट राइट इट डाउन. सो इट इज www.digimentor. So you can go to our website www.digimentor.com. Over there you can go to the download section. So download section में आपको जो presentation मैंने इस video के अंदर use किया है, ये presentation आपको download section में मिल जाएगी. उसके अलावा अगर आप हमारे courses को check करना चाहते हैं तो हमारे courses इस course section के अंदर भी आपको मिल जाएंगे. So we have created comprehensive courses for UGC NET Computer Science, for GATE Computer Science, as well as electronics and communication, and we have also created courses for PGT computer science. Okay, so let us move forward now let us start. So in case of JavaScript, there are three ways of declaring the variables. The number one is the let keyword, the second one is a const keyword, and the third one is a var keyword. Now this const keyword is used to declare the constants. I hope that you already know what are constants. आपको already पता होगा कि constant क्या होते हैं. और जो let keyword है and var keyword है, both these two keywords are used to declare the variables. But here you can see there's this basic difference between the let keyword and the var keyword. This let keyword is the new way of declaring variables in case of JavaScript, and this var keyword is an old way of declaring variables in JavaScript. So there were some problems with the var keyword. So that is why we introduced a new way of declaration that is called as the let keyword. Now this let keyword is available now, but because a lot of JavaScript, they are already using the var keyword, therefore the JavaScript is backwards compatible with the var keyword. That means you can still use and read the programs that are using the var keyword. Okay. And this presentation I created with the help of the website which is javascript.info. So if you want to take the content that is presented in this presentation, then you can go to the website javascript.info. Over there maine yahan se jo kafi content hai presentation ka, is website se maine liya hai. Iske alawa aap hamari website par jakar bhi is presentation ko download kar sakte hain. So let us start with the let keyword here. So what are variables? I think you already have an idea what are variables. So variables are something that contains some object or some information. For example, in C language we have created a variable like integer. Now integer is a data type for a variable. In the same way, we could have created a variable with character as a data type. So yahan par C language mein humne integer, character, float, double, is tarah ke alag alag data types ke according variables ko create kiya tha. लेकिन जावास्क्रिप्ट में आपको अलग अलग नेम्स को यूज़ नहीं करना टू क्रिएट डिफरेंट डेटा टाइप्स. आप सिर्फ लेट कीवर्ड की हेल्प से ही वेरिएबल बना सकते हैं. तो जैसे कि हमारे पास मैसेज एक वेरिएबल है, तो उसको क्रिएट करने के लिए हमने सिर्फ लेट कीवर्ड का यूज़ किया है. तो यहाँ पर हमें टाइप डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है. तो जो इसका नेक्स्ट वीडियो होगा वहाँ पर मैं टाइप के बारे में डिस्कशन करूँगा. इस वीडियो के अंदर मैं सिर्फ वेरिएबल्स के बारे में ही डिस्कस कर रहा हूँ कि आप वेरिएबल को डिक्लेयर कैसे करेंगे. ओके, ध्यान दीजिए, मैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर ही मैं ये भी डिस्कस करूँगा कि वार कीवर्ड और लेट कीवर्ड में डिफरेंस क्या है, हमने वार कीवर्ड की जगह पर अब लेट कीवर्ड को क्यों इंट्रोड्यूस किया, वो चीज़ें भी हम लोग इसी वीडियो के अंदर ही डिस्कशन करेंगे. चलिए अब देखिए, सो वी कैन पुट सम डेटा इन टू अ वेरिएबल. जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बेसिक डेफिनेशन ऑफ अ वेरिएबल. यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया विच इज़ लेट मैसेज, और फिर मैंने उसके अंदर एक स्ट्रिंग को स्टोर किया विच इज़ हेलो. सो अब ये जो मैसेज है, मैसेज इज स्टोरिंग द स्ट्रिंग हेलो. इट्स अ वेरी बेसिक फंक्शनैलिटी ऑफ अ वेरिएबल. नाउ देखिए, इट्स अ वेरी सिंपल एग्जांपल ऑफ जावास्क्रिप्ट प्रोग्राम. सो हियर दिस इज योर एचटीएमएल कोड एंड दिस इज द बॉडी ऑफ द एचटीएमएल कोड. इस बॉडी के अंदर हमने ये जावास्क्रिप्ट को यूज़ किया है. इन दिस जावास्क्रिप्ट आई एम सेइंग यूज स्ट्रिक्ट, इसका मतलब है दैट मीन्स आई एम यूजिंग अ मॉडर्न वर्जन ऑफ जावास्क्रिप्ट. एंड देन आई एम डिक्लेयरिंग अ वेरिएबल विच इज ऑफ द नेम मैसेज, और उस वेरिएबल के अंदर हमने हेलो को स्टोर कराया. और उसके बाद जब हम उस मैसेज को अलर्ट करते हैं, देखो अलर्ट करने का मतलब क्या है कि हमारे पास इस तरह से एक पॉपअप डायलॉग आएगा, उस पॉपअप डायलॉग के अंदर से हेलो प्रिंट होगा.
ठीक है, तो इस तरीके से आप एक वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। नाउ वेरिएबल की नेमिंग के लिए हमारे पास बेसिक कन्वेंशन है यहाँ पर। सो आपके पास देयर आर टू लिमिटेशन फॉर वेरिएबल नेमिंग इन जावास्क्रिप्ट। द नेम मस्ट ओनली कंटेन लेटर्स, डिजिट, सिंबल्स एंड अंडरस्कोर। सिंबल्स का मतलब है डॉलर या फिर अंडरस्कोर। सो जो पहला कैरेक्टर है वो डिजिट नहीं हो सकता। एंड फॉर एग्जाम्पल हियर यू कैन सी दिस एग्जाम्पल ऑफ अ वेरिएबल। सो दिस वेरिएबल नेम इज यूजर नेम एंड द सेकेंड वेरिएबल इज टेस्ट 1, 2, 3। सेकेंडली आप वेरिएबल नेम के अंदर कोई भी रिजर्व्ड कीवर्ड को यूज नहीं कर सकते, जैसे कि आप ऐसा नहीं कर सकते लेट लेट। सो इस तरीके से आप वेरिएबल को डिक्लेयर नहीं कर सकते। आई मीन रिजर्व्ड कीवर्ड्स आर नॉट अलाउड टू बी यूज्ड इन वेरिएबल्स। अब देखिए सेकेंड एग्जाम्पल है यहाँ पर वेरिएबल का। सो यहाँ पर हमने यूज स्क्रिप्ट किया, यानी कि वी आर यूजिंग अ मॉडर्न वर्जन ऑफ जावास्क्रिप्ट। उसके बाद हमने किया लेट डॉलर इज इक्वल टू 1। तो यानी कि जो डॉलर है दैट इज़ अ नेम ऑफ द वेरिएबल, उसके अंदर वैल्यू 1 को स्टोर किया गया है। उसके बाद लेट अंडरस्कोर इज इक्वल टू 2। सो अंडरस्कोर इज अ नेम ऑफ द वेरिएबल, उसके अंदर हमने 2 को स्टोर किया है। अगर हम यहाँ पर करते हैं अलर्ट डॉलर प्लस अंडरस्कोर, इसका मतलब है 1 प्लस 2। तो 1 प्लस 2 करने से ये हम स्क्रीन पर, बिकॉज हमने अलर्ट को यूज़ किया, सो इट विल शो ए पॉपअप डायलॉग इन द स्क्रीन बाय सेइंग नंबर 3। नाउ देर आर इनकरेक्ट वेरिएबल नेम्स के कुछ एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पर। जैसे कि पहला आपके वेरिएबल नेम है लेट 1a। सो लेट 1a के केस में दिस वेरिएबल नेम इज स्टार्टिंग विद अ डिजिट, दैट इज़ वाई इट इज़ नॉट अ करेक्ट वेरिएबल नेम। एंड सेकेंड केस में हमारे पास इस वेरिएबल के नेम के बीच में हमने हाइफन को यूज़ किया, हाइफन सिंबल इज नॉट अलाउड। और आप वेरिएबल के नेम के अंदर स्पेस भी यूज़ नहीं कर सकते, जैसे कि अगर मेरे पास एक वेरिएबल का नेम है लेट माई नेम। सो ये जो वेरिएबल है इसके बीच के नेम के बीच में हमारे पास स्पेस है, तो स्पेसेस जो है वो भी वेरिएबल के नेम के बीच में अलाउड नहीं है। सो ये दोनों एक इनकरेक्ट एग्जांपल है वेरिएबल्स के। अब वेरिएबल जावास्क्रिप्ट के अंदर टाइप जो केस होता है वेरिएबल्स का वो मैटर करता है। जैसे कि अगर मैं एक वेरिएबल लेता हूँ लेट ए पी पी एल ई, यहाँ पर जो ए है वो स्मॉल ए है। अगर मैं करता हूँ लेट कैपिटल ए पी पी एल ई, और यहाँ पर जो हमने ए यूज़ किया है वो कैपिटल ए यूज़ किया है। सो बिकॉज इन दोनों का केस अलग है, सो जावास्क्रिप्ट के अंदर वेरिएबल नेम्स आर केस सेंसिटिव। ओके, नाउ देयर आर सम रिजर्व कीवर्ड्स जो कि हम वेरिएबल्स के साथ यूज नहीं कर सकते। जैसे कि हम लोग लेट लेट करके नहीं कर सकते बिकॉज ये एक रिजर्व कीवर्ड है। उसी तरीके से लेट रिटर्न को भी हम यूज़ नहीं कर सकते बिकॉज ये एक रिजर्व कीवर्ड है। सो इस तरह से हमारे पास लेट क्लास रिटर्न फंक्शंस ये सभी रिजर्व कीवर्ड है। आप जावास्क्रिप्ट के रिजर्व कीवर्ड्स को सर्च कर सकते हैं, जस्ट जो सिंपल गूगल सर्च, आपको पता चल जाएगा कि कौन कौन से ऐसे रिजर्व कीवर्ड्स हैं। और हम किसी भी वेरिएबल का नाम उन रिजर्व कीवर्ड्स के नाम से नहीं रख सकते। नेक्स्ट इज असाइनमेंट विदाउट यूज ऑफ विदाउट द यूज स्ट्रिक्ट। मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर यूज स्क्रिप्ट के बारे में बताया था, यूज स्ट्रिक्ट के बारे में। सो जैसे कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि हम लोगों ने किया यहाँ पर num इज इक्वल टू 5 एंड अलर्ट num। सो ये जो num है, देखो जो पहले जो जावास्क्रिप्ट का वर्जन था वहाँ पर हम किसी वेरिएबल के लिए हमें डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं थी कि हमने उस वेरिएबल को क्रिएट किया है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोग पहले var num कर सकते थे और var num के बाद हमने किया num इज इक्वल टू 5। तो इससे क्या हुआ कि हमने एक तो यहाँ पर डिक्लेरेशन स्टेटमेंट किया है, डिक्लेरेशन यानी कि हम बता रहे हैं कि num एक वेरिएबल है, और उसके बाद यहाँ पर हमने असाइनमेंट की है कि num के अंदर वैल्यू को 5 असाइन किया। लेकिन उस समय पर ये एक स्ट्रिक्ट रूल नहीं था कि आपको वेरिएबल को डिक्लेयर करना ज़रूरी है, यानी कि आप वेरिएबल को बिना डिक्लेयर किए भी आप वेरिएबल को यूज़ कर सकते थे, उसकी वैल्यू के उसके अंदर कुछ वैल्यू को असाइन कर सकते थे। जैसे कि इस प्रोग्राम के अंदर आप चेक कर सकते हो कि हमने किया num इज इक्वल टू 5 एंड अलर्ट num। तो यहाँ पर इस पूरे फंक्शन के अंदर, इस पूरे प्रोग्राम के अंदर हमने कहीं पर भी num की डेफिनेशन दिया, आई मीन num को हमने डिक्लेयर नहीं किया है, लेकिन विदाउट डिक्लेरेशन के भी हम num को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ नॉर्मली वी नीड टू डिफाइन अ वेरिएबल बिफोर यूजिंग इट, बट इन ओल्डर टाइम इट वॉज टेक्निकली पॉसिबल टू क्रिएट अ वेरिएबल बाय मेयर असाइनमेंट ऑफ द वैल्यू विदाउट द लेट कीवर्ड। ठीक है, लेकिन अगर आप अपने प्रोग्राम में अब यूज़ स्ट्रिक्ट कीवर्ड का यूज़ करेंगे तो उसके बाद आप विदाउट वेरिएबल को डिक्लेयर किए उसके अंदर वैल्यू को असाइन नहीं कर सकते। इस केस में ये जो प्रोग्राम है ये आपको एक एरर रिटर्न करेगा, इट विल से कि num इज़ नॉट डिफाइंड।
सो अगर हमें यूज स्क्रिप्ट कीवर्ड को हमने यूज़ किया है तो इसकी यूज स्क्रिप्ट कीवर्ड यूज़ करने के बाद हमें करना पड़ेगा लेट नम, यानी कि हमें डिक्लेयर करना पड़ेगा नम इज़ अ वेरिएबल एंड आफ्टर डिक्लेरेशन ओनली हम उसके अंदर किसी वैल्यू को असाइन कर सकते हैं. सो दिस इज अ वेरी बेसिक डिफरेंस बिटवीन द मॉडर्न जावा एंड द ओल्डर जावा. नाउ कॉन्स्टेंट्स आर द कीवर्ड्स विच डू नॉट चेंज देयर वैल्यूज. फॉर एग्जाम्पल अगर आप कहीं पर चाहते हैं कि आपका जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू कभी भी चेंज ना हो तो आप उस वेरिएबल को कॉन्स्टेंट डिफाइन कर सकते हैं. जैसे कि हमने कॉन्स्टेंट कॉन्स्ट माई बर्थडे इज इक्वल टू 18/04/1982. सो दिस वैल्यू विल बी स्टोर्ड इन माई बाई बर्थडे. तो इस वैल्यू को हम बाद में चेंज नहीं कर सकते, इसको सिर्फ एक ही बार हम असाइन करेंगे लेकिन बाद में इसको चेंज नहीं कर सकते. जैसे कि इस एग्जाम्पल में आप देख रहे हैं हमने किया कॉन्स्ट माई बर्थडे. तो जैसे ही हम लोग इसको हम एग्जीक्यूट करेंगे अगेन तो ये जो वैल्यू है ये कॉन्स्टेंट हो चुकी है, यानी कि वैल्यू जो है ये चेंज अब नहीं होगी. अब उसके बाद अगर आप इसके अंदर कुछ और असाइनमेंट करने की कोशिश करेंगे तो आप कोई और असाइनमेंट यहाँ पर नहीं कर सकते. सो कॉन्स्टेंट कीवर्ड्स के अंदर आप कुछ और वैल्यू को असाइन नहीं कर सकते वंस दे आर डिक्लेयर्ड. और डिक्लेयर होने के बाद जैसे ही उनको पहली बार वैल्यू असाइन होती है उसके बाद दोबारा असाइनमेंट नहीं हो सकता. अब जैसे कि एक एग्जांपल है हम लोग ऐसी लोकेशन पर किस लोकेशन पर हम कॉन्स्टेंट कीवर्ड का यूज़ कर सकते हैं. जनरली हमें अगर कलर्स को रिमेंबर करना है सो उसके लिए हम लोग हैश कोड का यूज़ करते हैं. दिस हैश कोड रिमेंबरिंग द हैश कोड इज जनरली डिफिकल्ट. सो इंस्टेड ऑफ रिमेंबरिंग द हैश कोड वी कैन गिव देम सम कॉन्स्टेंट नेम. फॉर एग्जाम्पल अगर हमने कलर रेड लिखा इसका मतलब है कि यहाँ पर इस हैश कोड का यूज़ किया गया है और वहाँ पर हम रेड कलर का हैश कोड से वो रिप्लेस हो जाएगा. तो हमने यहाँ पर चार कॉन्स्टेंट बनाए हैं जहाँ पर एक कलर रेड है, कलर ग्रीन है, कलर ब्लू है एंड कलर ऑरेंज है. उसके बाद हमने एक वेरिएबल बनाया, उसके अंदर हमने कलर ऑरेंज की वैल्यू को असाइन कर दिया और जब हम अलर्ट करेंगे तो वो उस कलर की जो हैश कोड वैल्यू है ये उस हैश कोड वैल्यू को प्रिंट करेगा. सो दिस इज जस्ट अ सिंपल एग्जांपल ऑफ हाउ टू यूज़ एन कॉन्स्टेंट. अगर आपको इसको ज़रूरत है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं भी यूज़ करेंगे दैट इज़ योर चॉइस अकॉर्डिंग टू योर प्रोग्रामिंग रिक्वायरमेंट्स. अब जैसे कि एक और एग्जांपल है ये हमारे पास, इसके अंदर भी हमने कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज़ किया. देखिए ध्यान दीजिए, जब हमने एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया तो हमने उस समय पर उसकी वैल्यू को असाइन नहीं किया. और एज्यूम अगर हमारे पास एक वेब पेज है, हम चाहते हैं कि हमने कॉन्स्टेंट कीवर्ड का यूज़ किया और उसके अंदर इस वेब पेज को लोड करने का टाइम सेव हो जाए तो हम उसको असाइन कर सकते हैं. पर ध्यान दीजिए, जो वेब पेज का लोड होने का टाइम है वो एक बार कैलकुलेट होने के बाद यानी कि असाइन होने के बाद उस टाइम को हम चेंज नहीं कर सकते ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोग्राम. वो टाइम जो है वो आपका कॉन्स्टेंट ही रहेगा. सो दिस इज जस्ट अ सिंपल एग्जाम्पल ऑफ कॉन्स्ट कीवर्ड. नाउ what is the difference between where variable instead of the let variable? So older script के अंदर अगर हमें किसी variable को declare करना था तो instead of using let हम उस case में where variable का use करते थे. For example where message is equal to hello. So this where keyword is almost the same as the let keyword. तो जिस तरीके से let keyword का हम use करते हैं वो where keyword भी वैसे ही use होता था, लेकिन दोनों के बीच में एक basic difference था और वो जो basic difference था वो scoping of the variables के अंदर था. Let me just show you the basic difference between both of them. जैसे कि यहाँ पर जो वैर कीवर्ड है वो दोनों वैर और लेट कीवर्ड दोनों एग्जैक्टली सेम बिहेव करते हैं. फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक फंक्शन बनाया फंक्शन से हाय, वहाँ पर हमने वेरिएबल बनाया फ्रेज हेलो और जब हम उसको अलर्ट से एग्जीक्यूट करते हैं अलर्ट फ्रेज तो इसका मतलब एक स्क्रीन के ऊपर हमारे पास एक डायलॉग बॉक्स आएगा जहाँ पर लिखा होगा हेलो. अब इस फंक्शन को जब हमने एग्जीक्यूट किया तो अगेन ये से हेलो ये इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करेगा यहाँ पर अलर्ट करेगा. लेकिन यहाँ पर जब हमने अलर्ट फ्रेज किया तो देखिए ये जो अलर्ट फ्रेज है ये इस फंक्शन के बाहर है. बिकॉज ये फंक्शन के बाहर है तो इस फंक्शन के बाहर ये वैर कीवर्ड जो है जो वैर वेरिएबल है ये एग्जिस्ट नहीं करता बिकॉज दिस वेरिएबल इज डिक्लेयर्ड इनसाइड द फंक्शन. बिकॉज जो वेरिएबल फंक्शन के अंदर डिक्लेयर्ड है तो वो फंक्शन के बाहर अवेलेबल नहीं होगा. तो जो वैर वेरिएबल की एक स्कोपिंग है वो एक फंक्शन वाइड है, यानी कि विद इन दिस फंक्शन दिस वैर वेरिएबल इज अवेलेबल बिकॉज वो इन फंक्शन की ब्रेसिस के अंदर डिफाइंड है. और अगर इस फंक्शन के बाहर इसको यूज़ करने की कोशिश करेंगे तो ये वेरिएबल जो है आप इसको यूज़ नहीं कर पाएंगे. नाउ अब जो वैर वेरिएबल है इट इज़ हैविंग नो ब्लॉक स्कोपिंग, इट इज़ हैविंग फंक्शन स्कोपिंग. जैसे कि आपने पिछले केस में देखा हमने एक फंक्शन बनाया और उस फंक्शन के अंदर हमने कहीं पर वैर वेरिएबल को डिक्लेयर किया. अब अगर इस वेरिएबल को इस फंक्शन के बाहर हम कहीं पर एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो एक्सेस नहीं हो पाएगा. तो यानी कि जो वेरिएबल है उसकी फंक्शन स्कोपिंग है लेकिन वो ब्लॉक स्कोपिंग नहीं है. ब्लॉक स्कोपिंग का मतलब क्या है कि आप इसी फंक्शन के अंदर, जैसे एक फंक्शन है, इस फंक्शन के अंदर हमने एक ब्लॉक बनाया और इस ब्लॉक के अंदर हमने कहीं पर वैर वेरिएबल को डिक्लेयर किया
और इस फंक्शन के अंदर अगर कहीं पर हम इस वेरिएबल को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे विद द सेम फंक्शन, तो ये वेरिएबल एक्सेसिबल रहेगा. सो जैसे कि हमने यहाँ पर किया, इफ़ वैल्यू इज़ ट्रू देन वेर टेस्ट इज इक्वल टू ट्रू एंड अलर्ट टेस्ट. तो यहाँ पर बेसिकली हमारे पास ये एक इफ़ कंडीशन है. इफ़ कंडीशन में अगर ये कंडीशन हमारे पास ट्रू रहेगी तो एक वेरिएबल डिक्लेयर होगा और उसके अंदर वैल्यू ट्रू असाइन होगी. बट इसका एक डिसएडवांटेज भी है, इसका एडवांटेज भी है. मैं आपको ये दोनों चीज़ यहाँ पर एक बार दिखा देता हूँ. जैसे लूप के अंदर भी आप चेक कर सकते हो, लूप के अंदर हमने एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया, अगेन फॉर लूप के अंदर हमने एक वेरिएबल आई को डिक्लेयर किया. जैसे ये लूप ख़त्म हो जाएगा तो टेक्निकली दिस वेरिएबल शुड डिस्ट्रॉय. बट वैर की जो स्कोपिंग है वो स्कोप जो है वो ब्लॉक स्कोपिंग नहीं है. तो आफ्टर दिस लूप ऑल्सो दिस वेरिएबल इज अवेलेबल और इसकी जो वैल्यू है वो प्रिंट हो जाएगी. ठीक है, लेट मी जस्ट शो यू वन मोर एग्जाम्पल समथिंग गुड. देखिए यहाँ पर जो एग्जाम्पल है, देखिए हमारे पास एक फंक्शन है, फंक्शन से हाय इफ़ कंडीशन इज़ ट्रू. तो कंडीशन अगर ट्रू रहेगी देन हमने एक वेरिएबल को बनाया फ्रेज और फ्रेज के अंदर हमने हेलो को प्रिंट किया. अब अगर इस ब्लॉक के बाहर हम इसको एक्सेस करने की कोशिश करेंगे फ्रेज वेरिएबल को, तो यहाँ पर भी एक्सेसिबल है और वो प्रिंट करेगा हेलो, आई मीन अलर्ट करेगा हेलो. लेकिन यहाँ पर अगर आप चेक कर सकते हो कि इस फंक्शन के बाहर अगर हम फ्रेज को एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पर रिटर्न करेगा. एंड सेकेंडली दिस वेरिएबल इज प्रोसेस्ड एट द स्टार्ट ऑफ द फंक्शन, यानी कि जब इस फंक्शन को आप स्टार्ट करेंगे उस समय पर प्रोसेस होगा. लेट मी जस्ट शो यू व्हाट आई मीन बाय प्रोसेस. यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि हमने एक फंक्शन बनाया, फंक्शन से हाई हमने फ्रेज के अंदर स्टोर किया हेलो और फिर हमने अलर्ट फ्रेज किया और फ्रेज को हमने यहाँ पर डिक्लेयर किया. तो बेसिकली कहने का मतलब है कि ये जो वेरिएबल है इसको आप कहीं पर भी डिक्लेयर कर सकते हैं. जैसे कि ये आपका प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में अगर आपने इस वेरिएबल को यूज़ यहाँ पर किया है लेकिन इसको डिक्लेयर यहाँ पर किया, डजेंट मैटर. आप इस वेरिएबल को कहीं पर भी पूरे फंक्शन के अंदर डिक्लेयर कर सकते हैं, यानी कि इसको यूज़ करने के बाद भी इसको डिक्लेयर कर सकते हैं. सो इस फंक्शन के अंदर आपने चेक किया कि पहले हमने इस वेरिएबल के अंदर वैल्यू असाइन करी, फिर उसके अंदर फिर हमने उसको यूज़ किया और फिर बाद में उसको डिक्लेयर किया. और यहाँ पर आप देख सकते हो कि सबसे पहले हमने वेरिएबल को डिक्लेयर किया, फिर उसके अंदर वैल्यू असाइन की और फिर उसको हमने यूज़ किया. सो बेसिकली बिफोर इवन यूजिंग द वेरिएबल हम उसको बाद में डिक्लेयर भी कर सकते हैं. तो अब ये जो वेरिएबल है ये जैसे ही फंक्शन को हम लोड करते हैं, जैसे फंक्शन को कॉल करेंगे उसी समय पर प्रोसेस हो जाएगा, बट रेदर ड्यूरिंग रन टाइम इसको हम लाइन बाय लाइन एग्जीक्यूट नहीं कर सकते. लेट मी शो यू सिंपल एग्जाम्पल विद दिस. जैसे कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, हमने एक फंक्शन बनाया फंक्शन से हाई और हाई के अंदर हमने एक फ्रेज वेरिएबल को यूज़ किया जिसके अंदर वैल्यू हेलो है. इफ़ दिस कंडीशन इज़ फॉल्स वेर फ्रेज. अब ध्यान दीजिए यहाँ पर हमने बोला कि अगर ये कंडीशन फॉल्स है तो ये कोड जो है ये एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए. लेकिन अगर हमने किया इफ़ फॉल्स के बाद भी हम इस वेरिएबल को यूज़ कर पा रहे हैं, इसको एक्सेस भी कर पा रहे हैं. ऐसा बिकॉज दिस इज़ बिकॉज जो फंक्शन है इस फंक्शन के लोड टाइम पर, यानी कि जब फंक्शन को हम लोग एग्जीक्यूट करते हैं, होस्टिंग जिसको बोलते हैं, जो फंक्शन ये होस्ट होता है, सो उस केस में जो फ्रेज वेरिएबल है, बिकॉज हमने फ्रेज को डिक्लेयर किया दैट इट इज़ अ वेरिएबल, तो ये उस समय पर ही वेरिएबल डिक्लेयर हो जाता है, पता चल जाता है कि वेरिएबल है. अब वो किसी इफ एल्स कंडीशन के अंदर हमने इसको डिक्लेयर किया है नहीं किया उसे मैटर नहीं करेगा. जो वेरिएबल है यहाँ पर चाहे, बिकॉज इवन इफ दिस इफ कंडीशन इज़ फॉल्स तब भी जो वेरिएबल फ्रेज है वो आपके पास एक्सेसिबल रहेगा, तभी वेरिएबल फ्रेज आपके पास डिक्लेयर्ड रहेगा. ठीक है, इसका एक और एग्जाम्पल है, लेट मी शो यू समथिंग बेटर एग्जाम्पल. देखिए यहाँ पर हम कर क्या रहे हैं, आप चेक कर सकते हैं. हमने एक बॉडी बनाया, बॉडी के अंदर हमने जावास्क्रिप्ट को डाला, जावास्क्रिप्ट के अंदर हमने डाला इट इज़ अ यूज स्ट्रिक्ट कीवर्ड. अब ये जो फंक्शन है इस फंक्शन के अंदर हमने यहाँ पर अलर्ट फ्रेज किया और फ्रेज को हमने बाद में डिक्लेयर किया. ठीक है, तो ऐसा करने के बाद अगर आप चेक करोगे तो जब इस फंक्शन को हमने यहाँ से कॉल किया तो जो बिकॉज ये एक होस्टेड इसकी एक्सेसिबल है, यानी कि डिक्लेरेशंस आर होस्टेड, इसका मतलब क्या है कि जब इस फंक्शन को लोड करेंगे उस पॉइंट ऑफ टाइम पर ये डिक्लेयर हो जाएगा दैट फ्रेज इज़ अ वेरिएबल. लेकिन अगर उसको हमें कोई वैल्यू को असाइन करना है तो उस वैल्यू को इसको यूज़ करने से पहले ही हम असाइन कर सकते हैं. मेरे कहने का मतलब है कि अगर ये दोनों स्टेटमेंट्स को मैं इंटरचेंज करता हूँ, जैसे फॉर एग्जाम्पल इस फंक्शन को मैं इस तरह से लिखता हूँ, फंक्शन से हाय और इस फंक्शन के अंदर हमने यहाँ पर किया वेर फ्रेज इज इक्वल टू हेलो, और फिर अगर हम लोग यहाँ पर करते हैं
अलर्ट फ्रेज। अगर हम ऐसा करेंगे तो ऐसा करने के बाद ये जो अलर्ट डायलॉग बॉक्स शो करेगा, इट विल शो हेलो। लेकिन अब अगर हमने इसको इस तरीके से डिक्लेयर किया कि अलर्ट को पहले यूज़ किया, अब देखो अलर्ट को पहले यूज़ करेंगे तो ये नहीं दिखाएगा कि फ्रेज इज़ नॉट डिक्लेयर्ड येट, बिकॉज अगर एक वेरिएबल को आपने डिक्लेयर किया है तो वो पूरी फंक्शन के अंदर आप उसको कहीं पर भी डिक्लेयर कर सकते हो कि वो एक वेरिएबल है। जैसे फ्रेज एक वेरिएबल है, उस पूरे फंक्शन के अंदर कहीं पर भी डिक्लेयर कर सकते हो, लेकिन इसकी जो वैल्यू असाइनमेंट है, ये वैल्यू असाइनमेंट इसके यूज़ से पहले होनी चाहिए। अगर ये वैल्यू असाइनमेंट इसके यूज़ से पहले नहीं हुई है, देन इट विल शो अनडिफाइंड। ओके, लेट मी शो यू वन मोर एग्जाम्पल विद दिस। अब देखिए, ये एक वही एग्जाम्पल आपके पास आया है। यहाँ पर अगर आप चेक कर रहे हैं कि हमने पहले किया वैर फ्रेज, एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया, उसके बाद हमने उसकी वैल्यू को अलर्ट किया, और उसके बाद हमने उसके अंदर वैल्यू को असाइन किया, तो इस केस में एक पॉपअप आएगा और पॉपअप के अंदर लिखा होगा अनडिफाइंड, बिकॉज हमने इसको यहाँ पर डिफाइन नहीं किया है कि इसके अंदर वैल्यू क्या स्टोर्ड है। अब अगर मैं इस फ्रेज को यहाँ पर शिफ्ट करता हूँ तो इट विल से हेलो। ठीक है, तो यहाँ पर आपके पास दो चीज़ें आती हैं जब मैं ऐसा करता हूँ वैर फ्रेज इज इक्वल टू हेलो। तो यहाँ पर आपके पास दो चीज़ें हैं, पहला है कि आपने डिक्लेयर किया फ्रेज इज़ ए वेरिएबल, दूसरा आपने असाइनमेंट स्टेटमेंट यूज़ किया, और जो असाइनमेंट स्टेटमेंट है वो होइस्टेड नहीं होती है, आपकी वेरिएबल जो है दे आर होइस्टेड। ओके, सो आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। सो लेट अस मूव ऑन टू द नेक्स्ट वीडियो वेयर वी विल डिस्कस अबाउट द डेटा टाइप्स इन जावास्क्रिप्ट।